दोस्तों, मुझे तो आप जानते ही होंगे, मैं मलिक शिराज, आपका होस्ट और आपका दोस्त आज आया हूँ बर्गर पॉइंट पे और इनका बर्गर और शवारमा खा के बताता हूँ कि इनका कैसा टेस्ट है। इसका नाम है द बिग बॉस और ये शाफरी पे मौजूद है, सब्ज़राज शाफरी।
इधर देख। जी दोस्तों, बर्गर और शवारमा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब आपको टेस्ट करके बताता हूँ कैसा है। जी दोस्तों, शवारमा तो बहुत ही मज़ेदार है, इसका जायका बहुत ही ज़बरदस्त है और आप भी इनका टेस्ट करने ज़रूर आइएगा। दोस्तों, ये शाफरीन में मौजूद है दी बिग बॉस। अब आपको बर्गर ट्राई करके बताता हूँ कैसा है। जी दोस्तों, देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। अब इसका टेस्ट करके बताता हूँ कैसा है। ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार है। जी दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।